एक भाई ने मुझे कमेंट मारा और कहा भाई मेरी गाड़ी मिसफायर कर रही है, मुझे घर पे चेक करनी है, मुझे कैसे करनी है? भाई कुछ नहीं करना, 10-10 नंबर के चारों बोल्ट खोल लेने हैं। पेट्रोल गाड़ी होनी चाहिए आपकी, डीजल ना हो भाई, डीजल की बात नहीं बता रहा हूँ, पेट्रोल की बता रहा हूँ। जब आपकी गाड़ी मिसिंग कर रही होगी तो बस उसी टाइम स्टार्ट करके आपको एक एक कोयल को ऊपर उठा के देखना है। अगर आप कोई कोयल ऊपर उठाते हो ज़्यादा वाइब्रेशन करती है और ज़्यादा हो जाती है वो, तो इसका मतलब वो वाली कोयल ठीक है। जिस कोयल में आपने उठाई और कुछ भी महसूस नहीं हुआ, जितनी कंपन कर रही है उतनी की उतनी ही कर रही है, तो भाई वो कोयल खराब है या वो स्पार्क प्लग खराब है, भाई जांच। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।